हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताऊंगी अदरक खाने के फायदे के बारे में। त्वचा के लिए अदरक का सेवन करने से त्वचा आकर्षक और चमकदार होती है। सुबह सुबह खाली पेट एक गिलास गुनगुने पानी के साथ अदरक का टुकड़ा खाएं। इससे आपकी त्वचा में निखार आएगा। खांसी के लिए खांसी में अदरक बहुत फायदेमंद होता है। खांसी आने पर अदरक के छोटे टुकड़े को बराबर मात्रा में शहद के साथ गर्म करके दिन में 2 बार सेवन कीजिए। इससे खांसी आना बंद हो जाएगा और गले की खराश भी समाप्त होगी। बच्चों को अदरक का रस दे सकते हैं। भूख की कमी के लिए अगर भूख लगने में दिक्कत हो रही हो तो अदरक का नियमित सेवन करने से भूख न लगने की समस्या का निजात मिल जाएगा। अदरक को बारीक काटकर थोड़ा सा नमक लगाकर खाइए। यह दिन में 1 बार खाना है और लगातार 8 दिन तक खाइए। इससे पेट साफ होगा और ज़्यादा भूख लगेगी। हाजमे के लिए पेट और कब्ज की समस्या के लिए अदरक बहुत फायदेमंद है। अदरक को अजवाइन और नींबू के रस के साथ थोड़ा सा नमक मिलाकर खाइए। इससे पेट का दर्द ठीक होगा और खट्टे डकार आना बंद हो जाएंगे। उल्टी के लिए अगर बार बार उल्टी आ रही हो तो अदरक को प्याज के रस के साथ 2 चम्मच पिला दीजिए। इससे उल्टी आना बंद हो जाएगी। सर्दी और जुखाम में अदरक बहुत फायदेमंद है। सर्दी होने पर अदरक की चाय पीने से फ़ायदा होता है। इसके अलावा अदरक के रस को शहद में मिलाकर गर्म करके पीने से फ़ायदा होता है। अदरक के अन्य फायदे अदरक खाने से मुंह के हानिकारक बैक्टीरिया नष्ट हो जाते हैं और मुंह से बदबू आना बंद हो जाती है। अदरक का प्रयोग करने से शरीर में खून के थक्के नहीं जमते। अदरक का रस और पानी बराबर मात्रा में पीने से दिल संबंधी बीमारी नहीं होती। यानी कि 3 चम्मच अदरक का रस और 3 चम्मच पानी पी सकते हैं। अदरक की तासीर गर्म होती है। गर्मियों के मौसम में अदरक का सेवन नहीं करना चाहिए और यदि आवश्यकता हो तो कम से कम मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। अदरक का प्रयोग हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। इससे ब्लड सर्कुलेशन यानी हमारे शरीर में ब्लड के चलने की स्पीड ठीक रहती है। इसके इस्तेमाल से खून में क्लॉट यानी कि उसके खून इकट्ठा नहीं होता। इसमें एंटी फंगल और कैंसर प्रतिरोधक होने के गुण भी पाए जाते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप अपने कमेंट्स के थ्रू मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं। ओके, बाय।